चावल के दीवानों के लिए एक और हेल्दी वर्जन कोडो मिलेट राइस, जिसमें है कार्ब्स के अलावा भरपूर फाइबर। आज हम बनाएंगे कोडो मिलेट राइस स्टीमर में। स्टीमर, हाँ जी, आपने बिल्कुल सही सुना। इसमें आपने इडली और ढोकला तो बहुत बनाया होगा, लेकिन आज मैं आपको सिखाऊंगी मिलेट राइस बनाना। इसके लिए मैंने लिया है 1 कप भिगा हुआ कोडो मिलेट। उसमें मैंने डाला है पानी, नमक और घी, और अब इसको मैंने 12 से 15 मिनट के लिए फुल फ्लेम पर पकाया है। डिटेल रेसिपी कैप्शन में मेंशन की हुई है। और लीजिए, तैयार है हमारा कोडो मिलेट राइस। अब आप अपनी मनपसंद दाल, कढ़ी या सब्जी के साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं।